हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आर टेक वर्ल्ड। कैसे हो आप लोग? होप सब लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं एक प्रोफेशनल कीबोर्ड जिसका लुक तो ऑसम है ही, वर्किंग क्वालिटी भी परफेक्ट है और बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी है फ्रेंड्स। तो थंबनेल से आपको पता चल ही गया होगा। चलिए आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे जेब्रॉनिक्स कंपनी की जेब DLK01 कीबोर्ड। तो पहले आप लोग इसका फर्स्ट लुक देखिए, फिर हम अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका स्मार्ट लुक। फ्रेंड्स, तो ये है जेब्रॉनिक्स कंपनी की जेब DLK01 स्लिम USB कीबोर्ड। ये कीबोर्ड फ्रेंड्स दो कलर में अवेलेबल है, ब्लैक एंड वाइट। स्लिम होने के साथ साथ इसका नेट वेट 670 ग्राम है फ्रेंड्स। अब बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की। यह कीबोर्ड USB पावर्ड कीबोर्ड है विच कम्स 104 कीज के साथ और इसकी कीज UV कोटेड कीज है। इस कीबोर्ड में 12 इंटीग्रेटेड मल्टीमीडिया हॉट कीज है और इसके केबल की साइज 1.8 मीटर है। इस कीबोर्ड में आपको रुपीस की भी मिल जाती है जो कि बहुत ही यूनिक है। अब बात करते हैं इसके की स्ट्रोक्स लाइफ की। कंपनी इसकी की स्ट्रोक्स लाइफ 80 मिलियन स्ट्रोक्स क्लेम करती है। अब आ जाते हैं इसकी प्राइसिंग पे। तो इसकी प्राइसिंग फ्रेंड्स 400 to 450 के बीच में, जो कि काफ़ी बजट फ्रेंडली है। ये कीबोर्ड फ्रेंड काफ़ी स्लिम और कंफर्टेबल फॉर यूज़ है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो बस फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले नए वीडियो में एक नए अनबॉक्सिंग के साथ। थैंक्स एंड बाय बाय।